गाइस, वेलकम टू माय चैनल रेहान ब्लॉग्स एंड फन गाइस। तो आज हम बेसिकली घूमने के लिए जा रहे हैं, ठीक है, पर पता नहीं कहाँ जा रहे हैं, पर जा रहे हैं कहीं ना कहीं तो जा रहे हैं। अभी सडनली प्लान हुआ है दोस्तों के साथ, तो सब लोग मिलके जा रहे हैं। और सो गाइस, आप लोग प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखना क्योंकि बहुत खूब मजे करेंगे, ठीक है। और प्लीज आप लोग स्किप मत करना और आप लोग जितना हो सके शेयर कर देना क्योंकि आपका सपोर्ट की मुझे जरूरत है। और गाइस प्लीज आप लोग, कोरोना टाइम चल रहा है अभी, सो आप लोग थोड़ा ध्यान रखो, लॉकडाउन भी है शायद, ठीक है। तो खुद का ध्यान रखो और दूसरे का भी ध्यान रखो। आप कहीं भी जाओ, बाहर निकलो तो आप प्लीज मास्क का ध्यान रखना, मास्क पहन के ही जाना है आप लोगों को, ठीक है। और सो गाइस वही थोड़ा देर बाद मिलते हैं गाइस, तो बाय बाय। सो गाइस अभी हम लोग जाने के लिए रेडी हो चुके हैं, ठीक है। हम 5 बाइक पे जा रहे हैं, 10 लोग, तो जस्ट घूमने के लिए जा रहे हैं। सो गाइस मास्क पहनना कंपलसरी है, हम लोग मास्क पहन के जाएंगे। अभी तो जस्ट रेडी हो रहे हैं, तो दोस्त को वेट कर रहे हैं, 2-3 दोस्त, तो इसलिए हमने मास्क नहीं पहना है, पर मास्क पहन के जाएंगे। सो गाइस तो मिलते हैं थोड़ा टाइम बाद। I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'll go get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night and there ain't no point in resisting. Living life like a dream, big vibe, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here and scream, okay, it's a dream. And I pray as a team, one day it'll be me. If I want it, then I'll get it. Hey, dad, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame. तो गाइस अभी हम लोग कच्चबिल पहुंच गए, तो कच्चबिल पहुंच गए, ये भी हम लोग सब लोग। तो अभी शायद हम लोग ट्री हाउस जाएंगे या बोगामाटी जाएंगे, डिसाइड नहीं किया है कहाँ जाएंगे, ठीक है। तो पहुंच के फिर आते हैं। फाइनली हम लोग बोगामाटी जाने के लिए निकल रहे हैं, मतलब वो बोगामाटी के लिए जा रहे हैं। तो मैं दोस्त लोग थोड़ा आगे निकल चुके हैं, ठीक है। तो मैं अपना भाई का वेट कर रहा हूँ, वो भाई भी जाएगा सर, भाई का घर इधर ही है इस साइड में, तो भाई को कॉल करके भी वेट कर रहा हूँ। दोस्त लोग आगे निकल जा चुके हैं। सो वही गाइस, तो थोड़ा देर बाद मिलते हैं गाइस, क्योंकि आप इंजॉय करो ब्लॉग, तो ठीक है गाइस। सो गाइस अभी भाई आ गया, भाई को मिल के जा रहे हैं गाइस। तो अभी बोगामाटी की साइड जा रहे हैं और ज़्यादा दूर नहीं, यहाँ से लगेगा 7-8 किलोमीटर होगा, ठीक है गाइस। तो अंदर हुआ है, और अभी मैं जब बोगामाटी पहुँचूँगा तो उसके बाद मैं आप लोग को दिखाऊँगा बोगामाटी की साइड के रास्ते कैसे है, ठीक है। तो गाइस आप लोग देखते रहो ब्लॉग। You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. So guys, हम लोग बोगामाटी एंटर कर लिया है अभी बोगामाटी के रास्ते पे, जब आप लोग देख सकते हो थोड़ा अंदर जाना पड़ता है, पहाड़ एरिया है। तो हाँ वही, तो गाइस मैं दिखाता हूँ आपको, ठीक है, बैक कैमरा करके गाइस। तो गाइस अभी देख सकते हैं आप लोग, बैक कैमरा करके दिखा रहा हूँ, यहाँ बोगामाटी का रास्ता है ये, और वहाँ पे पहाड़ एरिया है टोटली। तो रास्ते थोड़े यहाँ पे कच्चे हैं, पर ठीक है यार, मज़ा आता है कैंपेन वगैरह करने में। लोग कैंपेन करने के लिए यहाँ पे आते हैं। एक्चुअली ये पिकनिक स्पॉट है, यहाँ पे पिकनिक, न्यू ईयर पे पिकनिक खाया जाता है, आते हैं लोग, बहुत भीड़ होता है, ठीक है। तो गाइस वही आप लोग प्लीज़ देखते रहो कंटिन्यूसली, और प्लीज़ स्किप करके मत चले जाना, आप लोग को बहुत मज़ा आने वाला आगे का व्यू देख के। सो गाइस वही तो चलते हैं गाइस।
गाइस वही यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, बहुत मज़ा आ रहा है और मैं पहुँच गया अभी बोगामाटी फाइनली। तो चलो देखते हैं दोस्त लोग क्या कर रहे हैं और क्या नहीं कर रहे हैं। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जैसे रिवर है और रिवर है, तो उसके बाद पहाड़ है, यहाँ पे साइड में पहाड़ है और इधर इधर भी पहाड़ है और नदियाँ है। मतलब बहुत लोग बैठे हुए हैं, सब लोग मतलब थोड़ा आदमी लोग हैं, ऐसा नहीं कि नहीं है। तो कैमरा मैन यहाँ पे विशाल, अरे जैसे भी लो ना। ये लाइक व्यू बहुत ज़्यादा अच्छा है यहाँ का ना, आप लोग देख सकते हो जैसे कि बहुत पहाड़ है और एक्चुअली ये पिकनिक स्पॉट था, ठीक है। तो हम लोग ऐसे आ गए और ये पे यहाँ पे ऊपर अभी थोड़ा देर बाद पहाड़ चढ़ेंगे तो आपको दिखाएंगे, ठीक है। पहाड़ के ऊपर कुछ टेंपल है, तो टेंपल पे जाएंगे और टेंपल से आप लोग को लिए व्यू क्लिक करेंगे, ठीक है गाइस। तो वही बाइक लेके आए थे हम लोग, तो यहाँ पे लो ये घास वगैरह है, तो बैठने के लिए जगह है यहाँ पे, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे ऊपर जाने के लिए सीढ़ी बनाया गया है, तो आप लोग देख सकते हो जैसे यहाँ पे सीढ़ी। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, हम बहुत ऊपर आ चुके हैं। तो यहाँ पे कुछ है लाइक पानी, माउंटेन से निकला हुआ पानी, ये पहाड़ से मतलब ऊपर से आया हुआ ना, पत्थर के नीचे से। ये बम्बू से करके इसको पाइप की थोड़ा जैसे किया गया है। सो ये देख सकते हो गाइस, यहाँ से अंदर से पानी निकल रहा है यहाँ से। तो चलो ऊपर चलते गाइस। अभी ये हम बहुत ऊपर आ चुके हैं, ठीक है। मैंने जूम किया था तो वही। तो गाइस वही अभी उठ के ऊपर जा रहा हूँ, ठीक है। और बहुत ज़्यादा थक गया है, तो अभी पहुँच गया अल्टीमेटली जहाँ पे आया था ऊपर, है ना। क्योंकि यहाँ पे ऊपर ऐसा व्यू है, मतलब यहाँ से इससे। और यहाँ पे टेंपल भी है गाइस, तो आप देख सकते हो जैसे कि टेंपल है, ठीक है। ये रुको हम बैक कैमरा से दिखाते हैं। यहाँ पे टेंपल भी है, ये देख सकते हो आप लोग। बुद्धिस्ट की टेंपल है, ठीक है। ये देखो, सो इसे लग रहा है पंछी की आवाज़ भी दे रहा है, ठीक है। जब लाइक पिकनिक टाइम होता है जनवरी या उसमें, यहाँ पे पूरा मतलब साफ किया जाता है, ठीक है, उस टाइम पे। और उस टाइम पे ये देख सकते हो आप, बुद्धिस्ट का टेंपल है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत लोग भीड़ होता है। और ये ऊपर से सबसे जहाँ पे आया वो, जहाँ मैं नीचे था, जहाँ बाइक पार्क किया था, वो
उधर है, देख सकते हो आप लोग, जैसे ये इधर है, और यहाँ से इससे देख नदी है वो, और ये पहाड़, ठीक है। तो चलते हैं। सो गाइस फाइनली अभी हम घर जाने के लिए निकल रहे हैं। सो आपको आई होप ब्लॉग अच्छा लगा, तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो चैनल और लाइक कर दो प्लीज़। तो वही, तो बाय बाय।